કેમ છો બાળકો? મજામાં છો ને બાળકો? આજે આપણે ધોરણ 7 વિષય હિન્દીમાં પરીક્ષાલક્ષી પુનરાવર્તન કરીશું. તેમાં આપણે 1-4 પાઠનું પુનરાવર્તન કરીશું. ટૂંકમાં જવાબ અને ખાલી જગ્યા. બીજું, ગુબ્બારે હવા મેં ક્યું ઉડ રહે હે? ગુબ્બારે હવા મેં ઉડ રહે હે ક્યોંકિ ઉનમેં ગેસ ભરી હુઈ હૈ. ટ્યુબ મેં હવા કબ ઓર ક્યું ભરી જાતી હૈ? જબ ટ્યુબ મેં હવા કમ હો જાતી હૈ યા બિલકુલ રહતી નહીં, તબ ઉસમેં હવા ભરી જાતી હૈ. ટ્યુબ મેં હવા ભરને સે ટાયર કડા ઠોસ બનતા હૈ. ટાયર કડા હોને પર હી સાઇકલ ઠીક સે ચલતી હૈ. આગળનો સવાલ, ચિત્ર મેં કુત્તા મુંહ લટકા કર ક્યું લેટ ગયા? ચિત્ર મેં કુત્તા મુંહ લટકા કર લેટ ગયા હૈ ક્યોંકિ વહ આરામ કર રહા હૈ. કુછ દિન સબ્જી બેચને વાલી કહાં કહાં જા સકતી હૈ? કુછ દિન સબ્જી બેચને વાલી અપની સબ્જીયા બેચને કે લિયે ઘર ઘર ઓર ગલી ગલી જા સકતી હૈ. રિક્ષે મેં એક હી યાત્રી ક્યું બેઠા હૈ? રિક્ષે મેં એક હી યાત્રી બેઠા હૈ ક્યોંકિ રિક્ષે વાલે કો દૂસરી સવારિયા નહીં મિલી. ટાયર કે અલાવા ફટને વાલી અન્ય ચીજો કે નામ બતાઈએ. તો ટાયર કે અલાવા ફટને વાલી અન્ય ચીજે ગુબ્બારા, ફૂટબોલ, બાસ્કેટબોલ, તકિયા, મૂન વોકર આદિ. રિક્ષે વાલા બાઇક વાલે સે ક્યોં ટકરાયા? બાઇક વાલા ગલત ઢંગ સે રાસ્તા બદલ રહા થા ઇસલિયે રિક્ષે વાલા બાઇક સે ટકરાયા. ટાયર કા ફટને કા પ્રભાવ કિન કિન પર નહીં પડા? ટાયર ફટને કા પ્રભાવ રિક્ષા, કારો ઓર મકાનો પર નહીં પડા. મોચી ક્યો રાસ્તે પર આ ગયા? ટાયર ફટને કી આવાજ સે ડર કર મોચી રાસ્તે પર આ ગયા. રબ્બર સે બની હુઈ ચીજો કે નામ બતાઈએ. તો રબ્બર સે બની હુઈ ચીજો કે નામ ગેંદ, તરહ તરહ કે ટાયર, પેન્સિલ સે લિખા હુઆ મિટેના કી રબ્બર ઓર રબ્બર બેન્ડ આદિ. ટાયર ફટને સે પહેલે ક્યા હો રહા થા? તો ટાયર ફટને સે પહેલે સાઇકલ કી દુકાન વાલા ટાયર મેં હવા ભર રહા થા. ગુબ્બારે વાલા ગુબ્બારે બેચને જા રહા થા. કુંજડી સબ્જીયા બેચને વાલી જા રહી થી. મોચી સડક પર બેઠા થા ઓર શાયદ ગ્રાહક કી રાહ દેખ રહા થા. કુત્તા લેટા હુઆ થા ઓર તોતા ડંડે પર બેઠા હુઆ થા. ટાયર ક્યો ફટા? ટાયર પૂરા ના થા ઇસલિયે હવા અધિક ભર જાને સે ફટ ગયા. सुबह होते ही क्या क्या होता है? तो सुबह होने ते ही चिड़िया चहचहाती है, कलिया खिलने लगती है, खुशबू की लहरें फूलों से निकल कर चारे और फैल जाती है. बीजों मैदानों में हरियाली कब लहराती है? मैदानों में हरियाली वर्षा ऋतु में लहराती है. आपको प्रभु की याद कब आती है? तारे, सूरज, चांद, सागर, पर्वत आदि प्रकृति के सुंदर और अद्भुत रूपों को देखकर मुझे प्रभु की याद आती है. तुम सुबह उठकर क्या क्या देखते हो? आ प्रश्न तमारे तमारी रीते लखवानो छे. सुबह खुशी के गीत कौन गाता है? जवाब आवशे चिड़िया. सुबह दुनिया पर कौन मुस्काता है? जवाब आवशे कलिया. वर्षा ऋतु में बूंदे कैसे गिरती है? तो छमछम. कैसी हवा मस्ती ढोकर लाती है? तो ठंडी. खाली जगह हवे. सुबह उठकर चिड़िया कुछ गीत खाली जगह के गाती है खुशी के. कलिया दरवाजे खोल खोल जब खाली जगह पर मुस्काती है दुनिया. हे जग के खाली जगह प्रभु तब याद तुम्हारी आती है. सृजनहार. मैदानों में वन बागों में जब खाली जगह लहराती है हरियाली. जब ठंडी ठंडी हवा कहीं से खाली जगह ढोकर लाती है. जवाब आवशे मस्ती. सुबह उठकर चिड़िया જવાબ આવશે ખુશી કે ગીત ગાતી હૈ. વર્ષા ઋતુ મેં હવા કહી સે. જવાબ આવશે મસ્તી ઢોકર લાતી હૈ. સુબહ ખુશ્બુ કી લહેર ક્યા કરતી હૈ? સુબહ ખુશ્બુ કી લહેરે ફૂલો સે બહાર આકર ડોલ લગાતી હૈ. હરિયાલી કહાં કહાં લહરાતી હૈ? હરિયાલી મેદાનો, બનો ઓર બાગો મેં લહરાતી હૈ. પ્રકૃતિ કે મનોહર દૃશ્ય દેખકર કવિ કિસકી યાદ આતી હૈ? તો પ્રકૃતિ કે મનોહર દૃશ્ય દેખકર કવિ કો જગ કે સિરજનહાર ઈશ્વર કી યાદ આતી હૈ.
पाटण कहाँ है? जवाब आवशे उत्तर गुजरात में। बंजारा सामान ढोने के लिए खाली जगह का उपयोग करता था? जवाब आवशे ऊंटों का। बंजारा अपने पास कौन सा हथियार रखता था? जवाब आवशे लाठी एटले लाकड़ी। उधार लिए गए रुपयों पर क्या देना पड़ता है? जवाब आवशे सूद, सूद एटले के व्याज। चोरों ने चोरी का माल सामान कहाँ गाड़ा था? तो जवाब आवशे जंगल में। कुत्ता रात को बंजारे के खाली जगह की रखवाली करता था? जवाब आवशे पड़ाव। बंजारा अपने कुत्ते की खाली जगह से खुश था? जवाब आवशे वफादारी। अपने कुत्ते को सेठ के यहाँ खाली जगह रखने में बंजारे को बहुत दुख हुआ? गिरवी। सेठ के यहाँ चोरों ने खाली जगह डाला? जवाब आवशे डाका। कुत्ते को अपनी ओर आते देख कर लाखा ने सोचा कि कुत्ते ने मेरी खाली जगह काट ली? जवाब आवशे जबान। लोग बंजारे को लाखा बंजारा कहते थे क्योंकि वह लाखों का व्यापार करता था। बंजारे को रुपयों की जरूरत पड़ी क्योंकि उसे व्यापार में बड़ा नुकसान हुआ। बंजारे अपने कुत्ते से खुश थे क्योंकि वह बड़ा वफादार था। सेठ के द्वारा मुक्त होने के बाद कुत्ता जल्दी जल्दी भागने लगा क्योंकि उसे अपने मालिक से मिलना था। राघनपुर कहाँ है? राघनपुर उत्तर गुजरात के पाटण जिले में है। बंजारे क्या करते थे? बंजारे व्यापार के लिए माल सामान लाने ले जाने का काम करते थे। लाखा बंजारा रुपये लेने किसके पास गया? तो लाखा बंजारा रुपये लेने राघनपुर के एक सेठ के पास गया। चोरों का पीछा कर कुत्ते ने क्या देख लिया? चोरों का पीछा कर कुत्ते ने देख लिया कि सेठ की दुकान से चुराया हुआ सामान उन्होंने कहाँ गाड़ा है। चोरों का पीछा कर कुत्ते ने क्या देखा? चोरों ने पीछा कर कुत्ते ने देखा कि सेठ की दुकान से चुराया हुआ सामान उन्होंने कहाँ गाड़ा था। सेठ हक्का बक्का क्यों रह गया? सेठ हक्का बक्का रह गया क्योंकि कुत्ते ने भौंक भौंक कर उन्हें बता दिया कि लुटेरे उनकी दुकान तोड़कर माल सामान उठा ले गए है। सेठ ने किसे मुक्त किया? सेठ ने जमानत के रूप में अपने पास रखे हुए लाखा के कुत्ते को मुक्त किया। कुत्ते के गले में बंधी हुई चिट्ठी लाखा ने कब देखी? तो लाखा ने कुत्ते के गले में बंधी हुई चिट्ठी कुत्ते के बेहोश हो जाने पर, गिर पड़ने पर देखी। लाखा ने कुत्ते के प्रति अपने अपराध का प्रायश्चित किस प्रकार किया? लाखा ने कुत्ते की समाधि बनवाकर उसके प्रति किए गए अपने अपराध का प्रायश्चित किया। मनुष्य स्वयं को क्या समझता है? जवाब आवशे गुणों की खान। बसों में ड्राइवर के बैठने की जगह को क्या कहते हैं? जवाब आवशे कैबिन। मकान मालिक कितने महीने का किराया लेने आया था? जवाब आवशे चार। बिजली का बिल जमा कराने एक सज्जन का पोता कितने वर्ष का था? जवाब आवशे आठ। जो लोग आदर्शों को अपनाते हैं अपनाते नहीं उनका खाली जगह अच्छा नहीं होता। जवाब आवशे आचरण। ईश्वर ने मनुष्य को कहीं खाली जगह से सवारा है। गुणों। खाली जगह के मौसम में मोहल्ले के एक सज्जन को अपने उसमें फूल पौधे लगाने की सूची। बरसात। लोगों ने खाली जगह लगाने वाले सज्जन को फूल तोड़ते देखा। जवाब आवशे तख्ती। बसों में खाली जगह का निषेध है। जवाब आवशे धूम्रपान। सदा अपनी खाली जगह की प्रतीक्षा करनी चाहिए। जवाब आवशे बारी। छठू। कई लोग खाली जगह की बातें करते हैं उन्हें अपनाते नहीं। जवाब आवशे आदर्श। पार्क में आने जाने से उन सज्जन को लगा कि लोग फूलों को तोड़कर ले जाएंगे। एक सज्जन अपने पुत्रों को सिखाया था कि हमें कोई काम गलत ढंग से नहीं करना चाहिए। बसों में लिखा होता कि धूम्रपान का निषेध है। आगड़ना सवाल। मनुष्य स्वयं को क्या समझता है? मनुष्य स्वयं को गुणों की खान समझता है। लोग पार्क से फूल तोड़कर न ले जाए इसके लिए सज्जन ने क्या किया? तो लोग पार्क से फूल तोड़कर न ले जाए इसके लिए सज्जन ने वहां एक तख्ती लिखकर टांग दी। फूल तोड़ना मना है।
फूल तोड़ने वाले सज्जन ने अपनी शर्मा मिटाने के लिए क्या किया? तो फूल तोड़ने वाले सज्जन ने अपनी शर्मा मिटाने के लिए कहा, फूल पूजा के लिए तोड़ रहा हूँ। बस कंडक्टर ने यात्री को क्या करने से मना किया? बस कंडक्टर ने यात्री को बस में बीड़ी पीने से मना किया। कंडक्टर के अनुसार बस में धूम्रपान का निषेध किसके लिए है, किसके लिए नहीं? कंडक्टर के अनुसार बसों में धूम्रपान का निषेध यात्रियों के लिए है, ड्राइवर और कंडक्टरों के लिए नहीं। दुकानदार ने ग्राहक और अपने बेटे के प्रति क्या पक्षपात किया? दुकानदार ने ग्राहक को दुकान के सामने स्कूटर खड़ा करने के लिए मना किया, पर अपने बेटे को नहीं। मकान मालिक ने किरायेदार का दरवाजा क्यों खटखटाया? दरवाजा खटखटाने वाला मकान मालिक किरायेदार से मकान का किराया मांगने के लिए आया था। मकान मालिक क्या सुनकर हंसने लगा? मकान मालिक किरायेदार के बेटे से यह सुनकर हंसने लगा कि पप्पा कहते हैं कि वे घर पर नहीं है। बिल भरने के लिए कतार में खड़े न रहने पर सज्जन ने अपने पोते को क्या सिखाया था? बिल भरने के लिए कतार में न रहने वाले सज्जन ने अपने पोते को सिखाया था कि कोई भी काम कभी गलत ढंग से नहीं करना चाहिए। जग में सम्मान कब मिलता है? जब कथनी और करनी समान होती है तब जग में सम्मान मिलता है। बाळको अहीं आपणो पहलो चित्र के संग संग बीजू तब याद तुम्हारी आती है, त्रीजो कुत्ते की वफादारी अने चौथो कथनी और करनी नू पुनरावर्तन पूर्ण थाय छे। परीक्षानी हार्दिक शुभकामनाओं।